गीत गाने दो मुझे, गीत गाने दो मुझे तो वेदना को रोकने को। गीत गाने दो मुझे तो वेदना को रोकने को। चोट खाकर राह चलते होश के भी होश छूटे। चोट खाकर राह चलते होश के भी होश छूटे। हाथ जो पाथेय थे, हाथ जो पाथेय थे, ठग ठाकुरों ने रात लूटे। कंठ रुकता जा रहा है, आ रहा है काल देखो। गीत गाने दो मुझे तो वेदना को रोकने को। चोट खाकर राह चलते होश के भी होश छूटे। हाथ जो पाथेय थे, ठग ठाकुरों ने रात लूटे। कंठ रुकता जा रहा है, आ रहा है काल देखो, आ रहा है काल देखो। भर गया है जहर से, भर गया है जहर से संसार जैसे हार खाकर। भर गया है जहर से संसार जैसे हार खाकर। देखते हैं लोग लोगों को सही परिचय न पाकर। भर गया है जहर से संसार जैसे हार खाकर। देखते हैं लोग लोगों को सही परिचय न पाकर। बुझ गई है लौ प्रथा की, बुझ गई है लौ प्रथा की। जल उठो फिर सींचने को, जल उठो फिर सींचने को। बुझ गई है लौ प्रथा की, जल उठो फिर सींचने को। सरोज स्मृति। देखा विवाह आमूल नवल, तुझ पर शुभ पड़ा कलश का जल। देखती मुझे तू हंसी मंद, होठों में बिजली फंसी स्पंद। उर में भर झूली छवि सुंदर, प्रिय की अशब्द श्रृंगार मुखर। तू खुली एक उच्छ्वास, तू खुली एक उच्छ्वास संग। विश्वास स्तब्ध बध अंग अंग, नत नयन से आलोक उतर। कांपा अधरों पर थर थर थर। देखा मैंने वह मूर्ति धीती, मेरे बसंत की प्रथम गीति। श्रृंगार रहा जो निराकार, श्रृंगार रहा जो निराकार। रस कविता में उच्छ्वसित धार। गाया स्वर्गीय प्रिया संग, गाया स्वर्गीय प्रिया संग। भरता भरता प्राणों में राग रंग। रति रूप प्राप्त कर रहा वहीं, रति रूप प्राप्त कर रहा वहीं। आकाश बदल कर बना मही, हो गया ब्याह आत्मीय स्वजन। कोई थे नहीं न आमंत्रण था भेजा गया। विवाह राग भर रहा न घर निसी दिवस जाग। भर रहा न घर निसी दिवस जाग। प्रिय मौन एक संगीत भरा, प्रिय मौन एक संगीत भरा। नव जीवन के स्वर पर उतरा, नव जीवन के स्वर पर उतरा। नव जीवन के स्वर पर उतरा, नव जीवन के स्वर पर उतरा। माँ की कुल शिक्षा मैंने दी, माँ की कुल शिक्षा मैंने दी। पुष्प सेज तेरी स्वयं रची, पुष्प सेज तेरी स्वयं रची। सोचा मन में वह शकुंतला, सोचा मन में वह शकुंतला। पर पाठ अन्य यह अन्य कला, पर पाठ अन्य यह अन्य कला। कुछ दिन रह गृह, कुछ दिन रह गृह तू फिर समोद। कुछ दिन रह गृह तू फिर समोद। बैठी नानी की स्नेह गोद, मामा मामी का रहा प्यार। भर जलद धरा को ज्यों अपार। ओही सुख दुख में रहे न्यस्त, तेरे हित सदा समस्त व्यस्त। वहाँ लता वहीं की जहाँ कली, तू खिले स्नेह से हिली पिली, तू खिली स्नेह से हिली पिली। अंत भी उसी गोद में शरण, ली मुँह दे दृग बर महामरण, ली मुँह दे दृग बर महामरण। मुझ भाग्यहीन की तू संबल, मुझ भाग्यहीन की तू संबल। युग वर्ष बाद जब हुई विकल, दुख ही जीवन की कथा रही। क्या कहूँ आज जो नहीं कही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। हो इसी कर्म पर, हो इसी कर्म पर वज्रपात। यदि धर्म रहे नत सदा मात, इस पथ पर मेरे कार्य सकल। हो भ्रष्ट शीत के,
हो भ्रष्ट शीत के से सतदल, कन्ने गत कर्मों का अर्पण, कर करता कर करता कर करता मैं तेरा तर्पण। सरोज स्मृति कविता का अंश। बनारस। इस शहर में बसंत अचानक आता है, और जब आता है तो मैंने देखा है, लहराता या मड़ुआढ़ी की तरफ से उठता है धूल का एक बवंडर, और इस महान पुराने शहर की जीभ किरकिराने लगती है। जो है वह सुगबुगाता है, जो नहीं है वह फेंकने लगता है पचखियाँ। आदमी दशाश्वमेध पर जाता है और पाता है घाट का आखिरी पत्थर। कुछ और मुलायम हो गया है। सीढ़ियों पर बैठे बंदरों की आंखों में एक अजीब सी नमी है और एक अजीब सी चमक से भर उठा है। भिखारियों के कटोरों का निचाट खालीपन तुमने कभी देखा है? खाली कटोरों में बसंत का उतरना। यह शहर इसी तरह खुलता है, इसी तरह भरता है और खाली होता है। यह शहर इसी तरह रोज रोज एक अनंत शव ले जाते हैं कंधे, अंधेरी गली से चमकती हुई गंगा की तरफ। इस शहर में धूल धीरे धीरे उड़ती है, धीरे धीरे चलते हैं लोग, धीरे धीरे बजते हैं घंटे, शाम धीरे धीरे होती है। यह धीरे धीरे होना, धीरे धीरे होने की सामूहिक लय दृढ़ता से बांधे हैं। समझे शहर को इस तरह की कुछ भी गिरता नहीं है, कि हिलता नहीं है कुछ भी, कि जो चीज़ जहाँ थी वहीं पर रखी है, कि गंगा वही है, कि वहीं पर बंधी है नाव, कि वहीं पर रखी है तुलसीदास की खड़ाऊं सैकड़ों वर्षों से। कभी सही सांस बिना किसी सूचना के घुस जाओ इस शहर में, कभी आरती के आलोक में। इसे अचानक देखो, अद्भुत है इसकी बनावट। यह आधा जल में है, आधा मंत्र में है, आधा फूल में है, आधा शव में है, आधा नींद में है, आधा शंख में है। अगर ध्यान से देखो तो यह आधा है और आधा नहीं है। जो है वह खड़ा है बिना किसी स्तंभ के, जो नहीं है उसे थामे हैं राख और रोशनी के ऊंचे ऊंचे स्तंभ, आग के स्तंभ और पानी के स्तंभ, धुएं के, खुशबू के, आदमी के उठे हुए हाथों के स्तंभ। किसी अलक्षित सूर्य को देता हुआ अर्ध शताब्दियों से इसी तरह गंगा के जल में अपनी एक टांग पर खड़ा यह शहर, अपनी दूसरी टांग से बिल्कुल बेखबर। दिशा। हिमालय किधर है? मैंने उस बच्चे से पूछा जो स्कूल के बाहर पतंग उड़ा रहा था। हिमालय किधर है? मैंने उस बच्चे से पूछा जो स्कूल के बाहर पतंग उड़ा रहा था। उधर उसने कहा, जिधर उसकी पतंग भागी जा रही थी। मैं स्वीकार करूं, मैंने पहली बार जाना। हिमालय किधर है?